सत श्री अकाल, तुसी देख रहे हो अजीत वैब टीवी ते मैं हाँ मनप्रीत सिंह काठपाल। अजीत बुलेटिन की शुरुआत करन तो पहला नज़र मारांगे अज दीआं खास खबरां ते। नशेड़ी पुत ने माँ का हथौड़े मार मार के किया कतल, प्यो नूं भी किया गंभीर जख्मी। भारी मीह ते सेम नाले दे पानी ने मचाई तबाही। पंजाब रोडवेज ते पीआरटीसी दे कच्चे मुलाजमां दा विधायकां दीआं कोठियां दे बाहर हल्ला बोल। टोक्यो पैरा ओलंपिक खिडारियों नाल प्रधानमंत्री ने की मुलाकात। भुपेंद्र पटेल बने गुजरात के अगले मुख्यमंत्री। हुण इन्हां खबरां दा विस्थार ते कुछ होर खबरां। कलयुगी नशेड़ी पुत वल्लों अपनी ही माँ का हथौड़े मार मार के कतल कर देने का मामला सामने आया है, जबकि पुत ने हमले दौरान प्यो नूं भी गंभीर रूप में जख्मी कर दिता। यह मामला बरनाला के कस्बा हंडियाया का है, जिथे सुखचैन सिंह नाम के व्यक्ति वालों अपनी ही माता छिंदर कौर के सिर में हथौड़ा मार के उसनू मौत दे घाट उतार दिता। जख्मी पिता नू दूजे भरा वालों सरकारी हस्पताल बरनाला विखे दाखिल करवाया गया है। मृतक छिंदर कौर कस्बा हंडियाया के बीका सूचपत्ती की मौजूदा पंचायत मैंबर से। मुलजम ने जदों अपनी माँ का कतल किया तो छोटे बच्चे भी घर में मौजूद सन, उन्होंने लुक के अपनी जान बचाई। बच्चों ने अपनी दादी के कतल की सूचना तुरंत सरपंच नूं दित्ती, जिस तों बाद सरपंच वल्लों इस कतल संबंधी पुलिस नूं सूचित किया गया। मुलजम सुखचैन सिंह दे परिवारक मैंबरां ने दस्सिया कि वह अक्सर ही नशे की हालत विच घर विच माता पिता ते अपने बच्चों के नाल कुटमार करता रहिंदा सी। पुलिस जांच अधिकारियों ने कुछ ही घंटियां विच मुलजम नूं गिरफ्तार करके मामला दर्ज कर लिया है। पिंड बीका सूचपत्ती हंडियाया विखे एक 33 साल का मुंडा सीगा अपना सुखचैन सिंह, उन्हें नशे की हालत अपने माता पिता से अटैक करता, जिस कारण उसकी माता सुरिंदरपाल कौर जो कि मौजूदा पंचायत मैंबर जी की मौके पर डैथ हो गई, पिता जो अपना सिविल हॉस्पिटल बरनाले जेरे लाग गए। वो एक घन सीगा जो बड़ा 10-15 किलो का घन होंदा, उहदे नाल सीधा मत्थे ते अटैक किया जिहदे नाल मौके पर डैथ हो गई। ਘਰੇ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਤਾ ਅਤੇ ਪਿਤਾ ਸੀ ਜੀ। ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਛੋਟਾ ਬੇਟਾ ਭੋਲਾ ਸਿੰਘ, ਉਹ ਸੰਗਰੂਰ ਆਪਦੇ ਕੰਮ ਤੋਂ ਆਇਆ ਸੀਗਾ। ਉਹ ਤਿੰਨ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਜੀ। ਇਹਦੇ ਵਾਈਫ ਨਾਲ ਝਗੜਾ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਕਰੀਬ 2-2.5 ਮਹੀਨੇ ਉਹ ਇਹਦੀ ਵਾਈਫ ਵੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਚਲੀ ਗਈ ਸੀ ਸੁਖਚੈਨ ਸਿੰਘ ਨੂੰ। ਆਪਾਂ ਜੀ FIR ਰਜਿਸਟਰ ਕਰ ਲਈ ਜੀ, 113 ਨੰਬਰ ਅੰਡਰ ਸੈਕਸ਼ਨ 302-307 IPC। ਹਾਂਜੀ, ਦੋਸ਼ੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਰੈਸਟ ਕਰ ਲਿਆ ਸੁਬਾਹ ਜੀ। ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੇ ਪਿੰਡ ਨਵਾਂ ਸਮੇਲ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਦੇ ਸੇਮ ਨਾਲੇ ਦੇ ਪਾਣੀ ਨੇ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਤਬਾਹੀ ਮਚਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਹੜ੍ਹ ਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਪਿੰਡ ਦੇ ਕਈ ਘਰ ਡਿੱਗ ਪਏ ਹਨ ਅਤੇ ਕਈ ਏਕੜ ਫਸਲ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨੇ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਖਾਲੀ ਕਰਕੇ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਥਾਵਾਂ ਵੱਲ ਰੁੱਖ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੇਮ ਨਾਲੇ ਦੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਖੌਫ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਨਾ ਪਹੁੰਚਣ 'ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਰੋਸ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪਿੰਡ ਵਾਸੀਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਵਰਖਾ ਅਤੇ ਸੇਮ ਨਾਲੇ ਵਿੱਚ ਪਏ ਪਾੜ ਨੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਫਸਲਾਂ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਜੀ ਆਪਣਾ, ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਸ਼ਬੇਗ ਸਿੰਘ, ਬਲਾਕ ਸਮਿਤੀ ਮੈਂਬਰ ਜੌਨ ਨੰਬਰ 10 ਸਸਤਾ ਕਲਾਂ ਤੋਂ। ਕਿੱਦਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਨੁਕਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਰਹੱਦੀ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈਗਾ ਜੀ? ਇਹ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 6-7 ਪਿੰਡਾਂ ਨੂੰ ਇਹਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈਗਾ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਨਵਾਂ ਸਲੇਮ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਤੀਜਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਕਾਨ ਡਿੱਗ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਔਰ ਪਸ਼ੂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਚਾਰਾ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫਸਲ ਦਾ ਵੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਮਕਾਨਾਂ ਦੀ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਮਕਾਨ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇੱਥੇ ਡਿੱਗੇ ਨੇ ਜੀ? ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ 20-22 ਮਕਾਨ ਜਿਹੜੇ ਡਿੱਗ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਪੈ ਚੁੱਕਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਡਿੱਗਣ ਦਾ ਆਸਾਰ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੱਲੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨੀਹਾਂ ਬੈਠ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, ਦਰੇਰਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੈ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਖਾਲੀ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕੋਈ? ਨਹੀਂ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਨਾ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲਈ, ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਸੰਭਾਲ ਕੀਤੀ। ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਪਾਣੀ ਦਾ ਅੱਗੋਂ ਮੋਗੀਆਂ ਨੂੰ ਕੱਢਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿੱਥੋਂ ਪਾਣੀ ਦੀ ਕਰੋਸਿੰਗ ਘੱਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇੱਧਰ ਪਾਣੀ ਨਾ ਆਉਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਕੋਈ ਇੱਧਰ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਾਰ ਨਹੀਂ ਲਈ ਇਹ ਤੋਂ ਆ ਕੇ। ਇਹ ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਇਹ ਹਾਲਾਤ ਇਹਦੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ? ਇਹ ਕੱਲ੍ਹ 9 ਵਜੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਇੱਥੇ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਲਗਭਗ 1-2 ਵਜੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ 2-3 ਵਾਰ ਪਹਿਲੇ ਟੁੱਟਾ, ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਘਾਟ ਕੋਲ ਬੰਨਿਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਖੇਤਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ, ਖੇਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਸਾਤ ਦਾ ਪਾਣੀ ਜਾਂ ਉੱਪਰੋਂ ਇਹਦੇ ਸੇਮ ਨਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਕੇ ਉਹ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਵਾਂ ਸਲੇਮ ਸ਼ਾਹ ਦੇ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਬਕਾਇਦਾ ਹਸਤਾ ਕਲਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਨਹਿਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਗੰਜੂ ਹਸਤਾ ਔਰ ਗਾਗਣ ਕੇ ਮੌਜਮ ਤੱਕ, ਉਹ ਖੇਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਕਿਹੜਾ ਸੇਮ ਨਾਲਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰ ਰਿਹਾ? ਇਹ ਸੇਮ ਨਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾਧੇ ਤੋਂ ਲਗਭਗ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੌਜਮ ਤੱਕ ਜਾਂਦਾ, ਮੌਜਮ ਡਰੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ।
अधिकारियों कोई इना प्रयास नहीं किया जा रहा, जिवें बरसात पै रही है तो उन्होंने कवर देने चाहिए और इन्हों खाण पीन वास्ते देना चाहिए सी और जिहड़ा इन्हां दे सिर ते छत दा प्रबंध जिहड़ा उहदे वास्ते कोई उपराला करना चाहिए। हुण किवें गुजारा कर रहे ने, कित्थे रह रहे ने जी? हुण जिहड़ा सड़कां ते जां गुरद्वारे जां स्कूलां दे विच अपने आप मारे जिहड़े लोक उत्थे जा के उस तरह दा गुजारा करन नूं जिहड़े तैयार होए ने। नहीं समान कढ लिया इन्हां ने? हाँ कुछ लोकां ने कढ लिया, कुछ लोकां दा विच ही समान रह गया जिहड़ा उह बकायदा टुट के बर्बाद हो चुका है। पारो बीबी, अच्छा की कहना चाहोगे, किस तरह दे हालात ने जी? हालात बहुत माड़े ने, अंदर पानी पै गए, कमरे डिग पे, ते बाहर समान भिजे जांदे ने, गरीब गुरबा भुखे पाने पए रात दे, कल दिन दे का अज रात दे, अज मुड़ हुण मींह दा मौसम हैगा, सारा बहुत औखे, बड़े तंग है, हुण समान ट्रालियां ते कढ कढ ते बाहर कीती जाने, ते बहुत बड़ी मजबूर है, सारे कमरे डिग पे लोड़ गए, अजे डिगी जांदे ने, विच बच्चे राती हेठ आवण लगे ने, कल खिच के बाहर कढा है, राती मींह बारिश दे विच बहुत माड़ी हालात हैगी गरीबां दी, ते हुण कोई किधे कोई सड़कां ते बैठा, कोई किधे बैठा, कोई नंगी थां ते बैठा, कोई भुखा बैठा, कोई दरिया बैठा है, सारे कमरे डिग ते लोड़ हो गए ने, इहदी कोई मंग कीती जावे, कमरे मिल जावण, जां कोई इहनां दा राशन पानी मिल जावे, ओह सानूं गरीबां नूं चाहीदा है। ਇਹ ਕਦੋਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਹੈ ਜੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਨੇ ਜੀ? ਇਹ ਹਾਲਾਤ ਤਾਂ ਬੜੇ ਚਿਰ ਦੇ ਹੋਏ ਪਏ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਦੇ ਮੀਂਹ ਬਾਹਰ ਛਾਵਣ ਲੱਗਿਆ ਨੇ ਉਦੋਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਹੋਏ ਪਏ। ਕੀ ਇਹ ਪਾਣੀ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਏ, ਮੀਂਹ ਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸੇਮਨ ਵਾਲੇ ਦਾ? ਇਹ ਮੀਂਹ ਦਾ ਵੀ ਹੈ, ਸੇਮਨ ਵਾਲੇ ਦਾ, ਸੇਮਨ ਵਾਲੇ ਛੱਡੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਸੇਮਨ ਵਾਲੇ ਛੱਡੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਗਰੀਬ ਗੁਰਬੇ ਨੂੰ ਲੜਾ ਦਿੱਤਾ ਨੇ, ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਜਾਤ ਕਿਸੇ ਬੰਦ ਨੀ ਕਰਾਇਆ, ਕੁਛ ਨੀ ਕਰਾਇਆ, ਅੱਜ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ, ਦਿਨ ਰਾਤ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਕਦੇ ਇਹਦੇ ਭਜਨੇ ਬੱਚੇ ਲੈ ਤੇ ਕਦੇ ਇਹਦੇ ਭਜਨੇ, ਕਦੇ ਇਹਦੇ ਨੁਕਨੇ, ਕੋਈ ਹੇਠਾ ਗਏ, ਕੋਈ ਭੱਜ ਗਏ, ਕੋਈ ਕਿਵੇਂ ਕੋਈ ਕਿਵੇਂ। ਕੋਈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦਾ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜੀ? ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸਵੇਰੇ, ਉੱਥੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਗੌਰਮੈਂਟ ਵਾਲੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਪਿਆ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਾਰ ਨਹੀਂ ਲਈ ਜੀ? ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਲਈ ਸਾਡੀ, ਸਰਪੰਚ ਤਿਕਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਈ। ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਰਹੇ ਜੀ ਸਮਾਨ ਬਣ ਕੇ ਜੀ? ਸਮਾਨ ਬਣ ਤੇ ਜਾਂ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਕੋਈ ਪ੍ਰਬੰਧ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਕਿ ਕੋਈ ਹੈਗੇ? ਕੋਈ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੋਈ, ਐਵੇਂ ਸਮਾਨ ਲੈ ਤੇ ਕੋਈ ਪੱਕੀਆਂ ਤੇ ਬਾਵਾਂਦੇ, ਕੋਈ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਬਾਵਾਂਦੇ, ਵੀ ਇੱਥੇ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਨਾ ਡੁੱਬ ਜਾਈਏ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਉੱਚੀ ਥਾਂ ਤੇ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਹੋਰ ਕੋਈ। ਅੱਗੇ ਵੀ ਅਜੇ ਹਾਲਾਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਹਾਂ ਇੱਕ ਸਾਲ ਅੱਗੇ ਵੀ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਅੱਗੇ ਵੀ ਮੈਂ ਡਿੱਗ ਢਹਿ ਪਏ, ਅੱਧ ਵਾਰੀ ਵਾਰ ਬਣਾਏ ਚੰਗੇ ਮੰਦੇ, ਹੁਣ ਮੁੜ ਡਿੱਗ ਪਏ, ਆ ਪਾਣੀ ਆ ਵੇਖ, ਸਾਰੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਵੜ ਚੁੱਕਾ ਪਾਣੀ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਕਮਰਾ ਤਿਲਵਾੜਾ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਡਿੱਗਣ ਨਾਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਮਾਨ ਬਾਹਰ ਕੱਢੀ ਬੈਠੇ, ਕੋਈ ਟਰਾਲੀਆਂ 'ਤੇ ਲੱਦੀ, ਕੋਈ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਬਾਵਾਂ ਦੇ, ਕੋਈ ਰਾਹਾਂ 'ਤੇ ਬਾਵਾਂ ਦੇ, ਕੌਣ ਬਵਣ ਦਿੰਦਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਹਿਣ ਦੇ। ਕੀ ਨਾਂ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ? ਮੇਰਾ ਪਾਰੋ ਬਾਈ। ਆਪਣੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਰੋਡਵੇਜ਼ ਅਤੇ PRTC ਦੇ ਕੱਚੇ ਕਾਮਿਆਂ ਵੱਲੋਂ 6 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਅਣਮਿੱਥੇ ਸਮੇਂ ਲਈ ਹੜਤਾਲ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਸਿਸਵਾ ਫਾਰਮ ਹਾਊਸ ਅੱਗੇ ਕੱਚੇ ਕਾਮਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਕਾਰ ਨੇ 14 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੀਟਿੰਗ ਦਾ ਸੱਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਪਰ ਮੀਟਿੰਗ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਨਬੱਸ ਅਤੇ PRTC ਦੇ ਕੱਚੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਸੂਬੇ ਭਰ ਵਿੱਚ ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਦੀਆਂ ਕੋਠੀਆਂ ਦੇ ਬਾਹਰ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਨੂੰ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਸੌਂਪਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਬਠਿੰਡਾ ਡਿਪੂ ਦੇ ਕੰਟਰੈਕਟਰ ਯੂਨੀਅਨ ਵੱਲੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੇ ਪਿੰਡ ਬਾਦਲ ਵਿਖੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਠੀ ਦਾ ਘਿਰਾਓ ਕਰਕੇ ਰੋਡ ਜਾਮ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਕੀ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਜੀ? ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੀ ਕੋਠੀ ਦਾ ਘਿਰਾਓ ਕਰਨ ਆਏ ਹੋ ਗਏ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਕੀ ਮੰਗਾਂ ਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ? ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਗੁਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਹੈ ਜੀ, ਪਨਬੱਸ PRTC ਕੰਟਰੈਕਟਰ ਯੂਨੀਅਨ ਬਠਿੰਡਾ। ਸਾਡੀਆਂ ਜੀ ਰੈਗੂਲਰ ਆਉਣ ਦੀ ਮੰਗ ਹੈ, ਇੱਕ ਜਨਤਕ ਮੰਗ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਬੱਸਾਂ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਸਹੂਲਤ ਦੇ ਰਹੀ ਸਕੀਏ। ਸਿਸਵਾ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਮੀਟਿੰਗ ਮਿਲੀ ਹੈ 14 ਤਰੀਕ ਦੀ, ਸਾਡਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਤਾਂ ਹੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਆਊਟਸੋਰਸਿੰਗ ਦੇ ਕੱਚੇ ਸਾਥੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੈਗੂਲਰ ਕਰੇ। ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਅਜੇ ਵੀ ਕੋਈ ਕੰਨੀ ਕਤਰਾਉਂਦੀ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਸਹਿਯੋਗ ਆ, ਠੇਕਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਵੀ ਸਹਿਯੋਗ ਹੈ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਹਾਈਵੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਇੱਕ ਤਿੱਖਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਲੜਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਬਰ ਤਿਆਰ ਰਹਾਂਗੇ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨੇ 9 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਟੋਕੀਓ ਓਲੰਪਿਕ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਵਾਲੇ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦਫ਼ਤਰ ਵੱਲੋਂ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਇਸ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਅਤੇ ਵੀਡੀਓ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਹਨ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਭਾਰਤੀ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਨੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਾ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ।
भारत ने कुल 19 मैडल जिते हैं, 5 गोल्ड मैडल, 8 सिल्वर अते 6 कांसी दे तगमे जिते हैं। इस मुलाकात दौरान प्रधानमंत्री ने खिडारियों का हौसला वधाया अते कहा कि देश नूं उन्हां ते मान है। इस दौरान खिडारियों नाल पीएम का रोचक संवाद भी होया। गुजरात के काटलोड़िया हल्के तो विधानसभा के मैंबर भुपिंदर पटेल नूं गुजरात का नवा मुख्यमंत्री चुनिया गया है। इस बारे केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने एतवार को ऐलान किया। गुजरात के नवे मुख्यमंत्री का ऐलान भाजपा ने अपनी कोर कमेटी मीटिंग विच कीता, जो कि कमलम विच होई सी। पार्टी की विधानसभा की बैठक तो बाद केंद्रीय मंत्री और भाजपा के गुजरात इंचार्ज तोमर ने कहा भुपिंदर पटेल को भाजपा विधायक दल का नवा नेता चुनिया गया है। उन्होंने कहा कि भुपिंदर पटेल छेती ही गुजरात के मुख्यमंत्री वजो सहुं चुकनगे। यह गुजरात के मुख्यमंत्री के अहुदे तो अस्तीफा देन दे एक बाद आया है। भारतीय जनता पार्टी हमारे शीर्ष नेतृत्व ने ये जो निर्णय लिया है, भूपेंद्र भाई सक्षम है और आने वाले चुनाव उनके नेतृत्व में अवश्य भारतीय जनता पार्टी अच्छी तरह से जीतेगी, ये हमें सबको पूर्ण विश्वास है। पंजाब सरकार तो रुजगार की मांग कर रहे बेरोजगार अध्यापक यूनियन के वर्करां वालों फुहारा चौंक से धरना दिता गया। इस मौके बेरोजगारा ने पंजाब सरकार खिलाफ जोरदार नारेबाजी की। प्रदर्शन कर रहे बेरोजगारा ने कहा कि वह पिछले लंबे समय तो रुजगार की प्राप्ति लिए संघर्ष कर रहे हैं, पर हाले तक सरकार वालों मनिया मंगा नू पूरा नहीं किया गया। इस रोस वजो उन्हां वालों यह धरना लगाया गया है। उन्हां कहा कि जदों तक सरकार बेरोजगारा दीआं मंगा पूरियां नहीं करती उदों तक संघर्ष जारी रहणगे। मैं जी कमल ठाकुर टीटी टट पास अध्यापक यूनियन 505 जैसी वाला तो केड़ी मंग नु लेके आज तुसी ते धरना प्रदर्शन कर रहे हो? सर असी कोई मंग नहीं लेके आए अज इत्थे, असी दसना चाहुंदे आ वी साडे नाल कोई इत्थे धक्का हो रहा है। उस धक्के बारे असी कैप्टन सरकार नु दसना आए हैं, एक सवाल पूछना आए हैं कैप्टन कोलों, जिहड़ा पूरे पंजाब के किसी भी मंत्री कोल किसी भी विभाग के वड्डे अफसर को नहीं मिलिया, भी सानू दस्या जावे केड़ी किताब च लिखा है भी बिना कोई कारण एक भर्ती विच कट्ठे भर्ती होए अध्यापक एक इश्तिहार दे उत्ते एक ऐड उत्ते दो पे स्केल कितना लागू किए जा सकते हैं? सानू वो पंजाब सरकार की किताब और वो कानून सानू दस्या जाए। मैं दसना चाहना है कि विभाग साढ़े नाल धक्का कर रहे हैं, असी 2016 के भर्ती होए हैं पर सानू 180 बंदियां नू वधू भर्ती का हवाला दे के नौकरी तो बाहर कटने के नोटिस जारी किए गए। अज असी कोर्ट च गए हैं ते कोर्ट ने साढ़े फेवर च ऑर्डर पास किया ही है ते अज विभाग सानू जबरी केंद्रीय स्केल नाल अटैच कर रहा है। साड़ी 5 साल की सर्विस खत्म की जा रही है और सानू 45,000 तो 26,000 से लिया जा रहा है बिना कोई कानून। असी वो कानून पूछना है कैप्टन साहब को भी सानू कानून दसो जिस कानून तुम्हें अंदर लै गए हो। असी बतौर रेगुलर अध्यापक पिछले 5 साल तो नौकरी कर रहे हैं, हर एक क्राइटेरिया फुल फिल करते हुए असी भर्ती होए हैं जी, ऑन मैरिट भर्ती होए हैं, पर जो विभाग को असं यह सवाल पूछते हैं तो विभाग और हर एक मंत्री का मूँह बंद हो जाता है। अज असी कैप्टन को पूछना है जी कि सानू साढ़े सवालों का जवाब दे दो, असी इतों वापस मुड़ जाएंगे। अगर तुम्हारे सवालों का जवाब नहीं मिलता तो अगली दिन रणनीति की रहेगी? जी असी पिछले 5 साल तो हराश हैं जी, 5 साल तो असी धक्के खा रहे हैं। साड़ी 45,000 रुपये तनखा सी पक्के, असी कोई कच्चे नहीं सी है। साड़ी 45,000 तो तनखा कटा के 26,000 की जा रही है। असी घर के लोन ले हुए हैं 25,000 साड़ी घर की किस्त है। सानू मजबूरन अंत में आके आत्मदाह करने पैणगे। सानू कैप्टन साहब दसन भी असी किस तरह अपने घर गुजारे करिए, मान लो असी गुजारे भी कर लेंगे, असी भीख मांग के रोटी खा लेंगे, पर किस कानून के तहत सानू जिहड़ा है जबरी केंद्रीय की रणनीति रहेगी तुहाडी आने वाले टाइम ते? की रणनीति बस इक्को ही रणनीति है साडी कि असी ते हुण आत्मदाह दे पासे जा रहे हैं जेकर कैप्टन सरकार ने ना सुनी साडी। धरना कितने देर तक चलना तुहाडा? सर यह धरना हुण लगभग चलेगा। खमाणों के नज़दीकी पिंड खंट विखे पंजाबी सूफी गायक सतिंदर सरताज अते अदाकार नीरू बाजवा की फिल्म कली जोटा की शूटिंग वाली थां कोल एक भयानक हादसा वापर गया। यह हादसा अज सवेर वेले होया अते कई गड्डियां आपस में टकरा गई। हादसे में कई लोग जख्मी हो गए पर जानी नुकसान होने तो बचा रहा। मिली जानकारी अनुसार वैनिटी वैना हाईवे उत्ते खड़िया सन अते एक निजी बस जो श्री गंगानगर तो चंडीगढ़ जा रही सी जो उत्थे खड़िया वैना दे नाल टकरा गई, जिस नाल 3 वैनिटी वैना भी नुकसानियां गई हैं। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में अतवादियों ने एतवार को पुलिस पार्टी पर हमला कर दिता।
खनियार विच होए अतवादी हमले विच जख्मी होए पुलिस अधिकारी अरशीद अशरफ दी शहीद हो जाने की खबर सामने आई है। दस दिए कि पुराने श्रीनगर के खनियार इलाके विच होए हमले विच एक पुलिस इंस्पैक्टर अशरद नू कुछ समय पहले कई गोलियां लगियां सन, जिसनू इलाज लई हस्पताल विच भर्ती करवाया गया सी। जानकारी अनुसार अतवादियों ने पुलिस मुलाजम नू निशाना बनाया। हमले के तुरंत बाद पुलिस ने पूरे इलाके नू घेर लिया अते तलाशी मुहिम शुरू कर दिती। हमले का एक वीडियो भी सामने आया है, जिस विच एक अतवादी पुलिस इंस्पैक्टर के पिछों दी हमला करता होया दिखाई दे रहा है। 12 सितंबर सारागढ़ी दिवस के नाते मनाया जाता है। इस दिन सिख रेजिमेंट के 21 जवानों ने अपनी जान तली ते रख के 15,000 तो वध कबायली अफगानी फौजियों का मुकाबला किया। शहादतों के जाम पी ले सन, पर ज्योंदे जी अफगानियों नू चौंकी के अंदर दाखिल नहीं होन दिता। इन्हां 21 सिख नौजवानों की शहादत नू समर्पित अज राज पदरी समागम गुरद्वारा सारागढ़ी साहिब फिरोजपुर छावनी विखे मनाया गया, जिस विच खास तौर पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शहीदों को श्रद्धा के फुल भेट करदिया मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने अपना संदेश दिता। उस दे नाल पंजाब दे कैबिनेट मंत्री राणा गुरमीत सिंह सोढी गुरद्वारा साहिब विच पहुँच के शहीदों नू नतमस्तक होए। इस तो इलावा हलका फिरोजपुर शहरी तो कांग्रेसी विधायक परमिंदर सिंह पिंकी अते अकाली दल दे इंचार्ज रोहित कुमार मोंटू बोरा ने भी समागमां च शिरकत करके शहीदों नू श्रद्धा दे फुल भेट कीते। जिहड़ा दिन है ये बड़ा इतिहासक है, हिस्टोरिकल है। अज असी 124 साल जिहड़ा हैगा है सारागढ़ी बैटल जिहड़ी होई सीगी वो असी उहदी जिहड़ी एनीवर्सरी उह साल मनाउण वास्ते गुरद्वारा साहब च इत्थे मत्था टेकन आए हैं, और वह जिहड़े शहीद होए ने जिहड़े मार्टियर्स होए ने उहनां नूं याद करन वास्ते ये दिहाड़ा मनाया जा रहा है 12 सितंबर नूं। और 1897 जदों उन्होंने अपनी शहादत दिती है, और ये मेरा ख्याल सदा वास्ते एक हिस्ट्री लिखा गया कि 36 सिख के जिहड़े सिख नौजवान सीगे उन्होंने अपनी सैक्रीफाइस लाइफ जिहड़ी की थी। और 10 तो 12,000 जिहड़े पठान सीगे उन्हों का मुकाबला किया, अखीरले दम तक लड़े, और उन्होंने उदों क्वीन विक्टोरिया ने उन्होंने जिहड़ा हैगा इंडियन ऑर्डर ऑफ मैरिट जिहड़ा हैगा जिहड़ा हाईएस्ट उदों हुंदा सी उन्होंने सन्मानित किया। सो बहुत वड्डी गल हैगी है कि अज असी उन्हां शहीदां दा उस यूनिट दा जिन्हां ने हमेशा मुल्क दी खातर अपने जवानां दीआं जिहड़ियां जानां ने शहीदियां प्राप्त कीतियां उन्होंने, और उन्होंने कौम वास्ते और मुल्क वास्ते सदा वास्ते जिहड़ा हैगा है वो इतिहास दे विच याद रखे जाणगे। अज मेरे नाल कैप्टन अमरजीत जी ने यह भी 4 सिख दे जिहड़ी पहलां 36 सिख हुंदी सी उह अजकल 4 सिख है, इन्होंने वो बड़ी देर अपनी सेवा दित्तियां ने, और ये भी आज मेरे नाल आए ने। पंजाब सरकार ने 3 साल पहले 1 करोड़ रुपए जारी किए थे सारागढ़ डेवलपमेंट के लिए, अभी तक यूटिलाइज नहीं हो पाए। बिल्कुल सही बात है, उसके लिए थोड़ा आर्किटेक्चर में और थोड़े चीज़ों में कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, लेकिन कमिंग 30 डेज में उसका सारी चीज़ तैयार हो जाएगी, और उसके बाद वो जो पैसा ये तो 1 करोड़ रुपये है, अगर और भी चाहिए तो मुख्यमंत्री जी ने ख़ास तौर पर कहा है कि इन शहीदों की यादगार बनाने के लिए अगर करोड़ की जगह 2 करोड़ और भी लगेगा तो वो भी लगाएंगे। देश विदेश तक में इतवार को याद किया जाता है, लेकिन अभी तक सारागढ़ी को राष्ट्रीय धरोहर में शामिल नहीं किया गया। देखिए ये बात ऑलरेडी चल रही है, मुख्यमंत्री जी इस बात का पीछा फॉलो कर रहे हैं, जल्द ये बात हो जाएगी। और आज का जो दिन है उन शहीदों की याद में मुख्यमंत्री किस तरह संबोधन करेंगे? इतने संबोधन करेंगे, वर्चुअल मीटिंग है, असि सगो लेट हो रहे हैं, उन्होंने 5 मिनट आ जाना है। सो ब्रिगेडियर साहब मोहंती जी चेयरमैन ने इस ट्रस्ट के सारागढ़ी ट्रस्ट के ये भी नाल ने, सर आपने कुछ कहना है? पंजाब कांग्रेस के प्रधान नवजोत सिंह सिद्धू ने मुख्यमंत्री नू लिखे खत विच कहा है कि यह तुहाडे ध्यान विच लियाना है कि 10 सितंबर नू चंडीगढ़ विच कांग्रेस पार्टी नाल बुलाई गई मीटिंग विच 32 किसान यूनियनों वल्लों चुकियां गईयां मंगां ते लोड़ींदी कार्रवाई की बेनती करदा हां। सब तो पहला वो मंग करते हैं कि राज विच अंदोलन दौरान हिंसा के मामलों कारण किसान यूनियनों के विरुद्ध दर्ज कीतियां गईयां नजायज़ FIR नू रद्द किया जाए। कांग्रेस पार्टी दी ने अंदोलन की शुरुआत तो लैके हर कोशिश विच किसानों का समर्थन किया है। अज दे बुलेटिन दे विच फिलहाल इन्ना ही, मैनू दिओ इजाजत।
ਧੰਨਵਾਦ। ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣੇ ਪਲੇ ਸਟੋਰ ਤੋਂ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਜੀਤ ਨਿਊਜ਼ ਐਪ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਅਜੀਤ ਹਰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਪਲਬਧ ਹੈ। ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਅਜੀਤ ਦਾ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਪੇਜ ਡੇਲੀ ਅਜੀਤ, ਤੇ ਹਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਪੇਜ ਲਾਈਕ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ। ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਹਿੰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਬਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਸਾਡਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਅਜੀਤ ਸਮਾਚਾਰ ਹਿੰਦੀ। ਯੂਟਿਊਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀਡੀਓ ਖਬਰਾਂ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਅਜੀਤ ਦਾ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਅਜੀਤ ਵੈਬ ਟੀਵੀ। ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਅਜੀਤ ਹੁਣ ਟਵਿੱਟਰ ਤੇ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਉਪਲਬਧ ਹੈ। ਟਵਿੱਟਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਡੇਲੀ ਅਜੀਤ, ਤੇ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਬਲੂ ਟਿਕ ਵਾਲਾ ਸਾਡਾ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਚੈਨਲ ਡੇਲੀ ਅਜੀਤ। ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਜੀਤ ਦੇ ਵੀਡੀਓ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਐਪਲ ਟੀਵੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਜੀਤ ਅਖਬਾਰ ਦਾ ਡਿਜੀਟਲ ਐਡੀਸ਼ਨ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਲਈ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ ਅਜੀਤ ਈ ਪੇਪਰ ਐਪ। ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਭਰੋਸੇਯੋਗ ਚੈਨਲ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਜੀਤ।